ग्रामांचल एबेबी मध्य कच्चा रास्ता रही बेले ताहाकु सुधारिबा पई सरकार प्रयास जारी रखिछंती। एने आज सोरो विधायक परशुराम धड़ा बाहानगांव ब्लॉक गोपालपुर पंचायत फतेपुर ग्रामर सरकारक सीजीपी योजनार 5 लाख टंका व्यय अटकल एक स्थायी कंक्रीट रास्तार शिलान्यास करिसेंती। गोपालपुर पंचायतर 12 नंबर वार्ड फतेपुर ग्रामर कंक्रीट रास्ता ठारू फतेपुर दलपड़िया पर्यंत स्थायी रास्ता निर्माण पई आनुष्ठानिक भाव शिलान्यास होईछि। उक्त कार्यक्रम में विधायक श्री धड़ा शिलान्यास करथिबा बेले कार्यक्रम में अन्यमानक मध्य गोपालपुर पंचायतर सरपंच जगेशपति समाजसेवी अजय पंडा, नीलांबर महालिक, वेणुधर जेना, महेंद्र महाकोड़ प्रमुख उपस्थित थिले। उक्त शिलान्यास उत्सव को ग्रामवासी देवाशीष नायक, काशीनाथ नायक, अमित नायक, विनोद नायक, सुभाष नायक प्रमुख परिचालना करथिले। रास्ता कार्य पई पाग अनुकूल हेले तुरंत 5 लाख टंका व्यय अटकल निर्माण हेबाकु थिबा उक्त रास्ता कार्य शेष करी साधारण लोकंक आतजात पई रास्ता उन्मुक्त करिबा पई विधायक श्री धड़ा स्थानीय सरपंच जगेशपति ग्रामवासी को परामर्श देथिले। आज गोपालपुर ग्राम पंचायत जो फतेपुर असंपूर्ण कंक्रीट ठारू दलपड़िया पर्यंत जो क्रिटिकल गैप फंड जो मानवर ओडिशा सरकार क्रिटिकल गैप फंड जो अनुदान 5 लाख टंका अनुदान दिखाई कार्यक्रम पाई। तेणु ये ग्रामवासी बहुत दिन धरी रास्तार दुरावस्था थिला, निश्चित भाव में आस्ते आस्ते बहुत सुधरी एवं ये पंचायत जिते गुड़ी रास्ता अच्छी सब रास्ता गुड़ी को भाव में सबुदिनिया रास्तार परिणत कर समस्ते पंचायत ठार आरंभ कर सरकार पर्यंत समस्त चर्चित अच्छी। एमएलए फतेपुर दलपड़िया इनकम्प्लीट शिशु रोड पंत देखिए 5 लाख आज तो शुभ उद्घाटन कले आउ जहाँ रास्ता अच्छी माने पीडब्ल्यूडी एवं पात्र साई पर्यटन रास्ता पंचायत अनुदान समिति अनुदान एवं एमएलए को अनुदान कंप्लीट करिया शीघ्र चेष्टा करिया वर्ष 2 वर्ष धन्यवाद।